गए ललन लोग कुंभ मेला में आवत लन मेला से। तो दोस्तों आज हम व्लॉग बना के घर ही जा रहे थे, तब तक में ये हादसा हो गया। मुझे भी नहीं पता था कि ऐसा हो सकता है हमारे साथ और ऐसा एक्सीडेंट हो सकता है हमारे सामने। एकदम बिल्कुल ही आग के सामने कार पूरी पलट गई, नीचे आ गई। और लोग बचे हैं कि नहीं बचे हैं अभी आपको वीडियो के बीच में बताने वाले हैं। और पूरा वीडियो हमने रिकॉर्ड कर लिया अपने कैमरे में, क्योंकि हमारा कैमरा ऑन ही था और हमारे आग के सामने ये एक्सीडेंट हो गया। तो हम लोग तो बिल्कुल ही बहुत चक्के हो गए थे दोस्तों। तो व्लॉग में जरूर बने रहिए। अभी तो है अभी हमको पता नहीं है। अच्छा तो दोस्तों आज हम अपनी बाइक को सर्विसिंग कराने लाए थे R15 V3 को, और आपको बताने वाले हैं कि R15 V3 की सर्विसिंग कॉस्ट कितनी आती है अप्रॉक्स। और हमारी R15 का 5th या 6th सर्विसिंग होने वाला है, तो आपको बताने वाले हैं कि कितनी कॉस्ट आती है सर्विसिंग की। और सर्विसिंग कराने हम यामाहा की एजेंसी में गए, तो उन्होंने बोला कि अभी 2-3 घंटा टाइम लगेगा भैया, तब तक आप बाहर से कुछ घूम कर आ जाइए। तो हमने क्यों नहीं सोचा क्यों नहीं बाइक का माइलेज टेस्ट कर लेते। अपनी बाइक को निकाल कर और आधा लीटर फ्यूल डालकर अपनी बाइक में माइलेज टेस्ट कर रहे थे कि हमारी बाइक कितना माइलेज देती है। आपने मेरा पुराना वीडियो देखा होगा तो आपको ज़रूरी याद होगा कि हमारी बाइक ने कितना माइलेज दिया था। अगर आपने वीडियो वो नहीं देखा है तो ज़रूर से जाके वो वीडियो को चेकआउट कर लीजिए, क्योंकि आपको पता चल जाएगा R15 V3 का कितना माइलेज है। बिल्कुल ही करेक्ट माइलेज पता चल जाएगा। और आज के ब्लॉग में हम दिखाने वाले हैं कि R15 V3 की सर्विसिंग कॉस्ट कितना आती है, और सर्विस में कंपनी वाले क्या क्या करते हैं और क्या क्या चीज़ों को बदलते हैं। और मेरी बाइक का ABS भी ऑफ है दोस्तों, तो हम आज ABS भी ऑन करवाने वाले हैं। और यहाँ पे देख सकते हैं इंजन लाइट भी हमारी बाइक का चालू हो गया है, तो इंजन लाइट भी ऑफ कराएंगे। और ये ABS वाला सेंसर इसको भी ऑन कराएंगे, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा दिक्कत होता है दोस्तों। क्योंकि मैंने अपने दोस्त को बाइक दिया था, उसने अपनी मेरे बाइक को गिरा दिया था, ब्रेक मारा, ABS ऑफ था। मुझे भी पता नहीं था कि ABS ऑफ है, ब्रेक मारते ही बाइक हमारी पूरी पलट गई। तो दोस्तों अभी हमारी बाइक में जितना फ्यूल बचा है उसको हम चेक करने वाले हैं कि हमारी बाइक कितना माइलेज दे देती है अभी लास्ट का, क्योंकि अभी हमने बाइक में आधा लीटर पेट्रोल डाल दिया है। और दोस्तों तो देखते हैं अभी हमारी बाइक कितना चलती है। और अब आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो ज़रूर से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा दोस्तों, वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, और लाइक करके बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों अभी हम देखते हैं हमारी बाइक कितना माइलेज दे देती है और कितना ज़्यादा चल जाती है, क्योंकि अभी हमने 20 किलोमीटर से ज़्यादा चला दिया है बाइक को। आधा लीटर फ्यूल डाल के अपनी बाइक में 20 किलोमीटर से ज़्यादा चला दिया है दोस्तों, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा माइलेज। अभी आप सोच लीजिए 40 किलोमीटर से ज़्यादा माइलेज दे दिया है हमारी बाइक ने। तो अभी हम देखते हैं कितना हमारी बाइक देती है माइलेज। और यहाँ पर हमारी बाइक झटका खाना भी स्टार्ट हो गई है, और बीच बीच में 1-2 जगह हमारी बाइक बंद भी हो चुकी है। पर हम देखते हैं लास्ट तक कि हमारी बाइक कितना माइलेज दे देती है दोस्तों। तो आज का दिन बहुत ही अच्छा था हम लोगों का, क्योंकि आज हम लोग बहुत टाइम से आ गए थे यहाँ पे सर्विसिंग कराने। और बस सर्विसिंग वाले ने बोल दिया भाई कि 1-2 घंटे टाइम लगेंगे, तो इसलिए मैं आ गया था बाहर घूमने। ये मऊ से गोरखपुर जाने वाला रास्ता है, ये जो हाईवे है मऊ से गोरखपुर, ये रास्ता जो जाता है वही वाला हाईवे है। तो इस हाईवे पे हम आए थे अपनी माइलेज टेस्ट करने। और आगे हम लोग कहीं ढूंढ रहे हैं कि कहीं से हम लोग बाइक घुमा लें, तो उस पट्टी जाएं, उस पट्टी जाके वापस हम लोग चल जाएंगे एजेंसी में। दोस्तों चलते चलते हम लोगों को अभी भूख भी लग चुकी है, तो हम लोग ढूंढ रहे हैं कोई रेस्टोरेंट मिल जाए या कोई खाने पीने का जगह मिल जाए, तो जहाँ पे हम लोग रुक के कुछ खा पी लें। और यहाँ पे अभी देख सकते हैं सर्दी का मौसम है, फरवरी का महीना है, पर यहाँ पे गर्मी पड़ने लगी है। अभी से बहुत ही ज़्यादा धूप हो चुकी है। आपके शहर में कैसा टेम्परेचर है ज़रूर कमेंट करके हमको बताइएगा दोस्तों। तो अभी हम लोगों को मिल नहीं रहा है दोस्तों कि उस साइड हम लोग कहाँ से जाएं। अभी हम लोग रास्ते में ढूंढ ही रहे हैं कि किस तरह उस साइड जाएं, और उस साइड जाके वापस हम लोग उस रास्ते पे जाएंगे, क्योंकि अभी हम लोग पूरा उल्टा आ चुके हैं। और ये दोस्तों सामने क्यों इतना ज़्यादा भीड़ लगा है, वो भाई साहब। और यहाँ पे क्या हुआ गाइस, कांड हो गया क्या? ओ माय गॉड, एक्सीडेंट हो गया कार का। और यहाँ पे कार का एक्सीडेंट हो चुका है गाइस, जहाँ पे हमारा पेट्रोल ख़त्म हुआ और यहाँ पे कार का एक्सीडेंट हो गया। भीड़ भी लगी हुई है बहुत ज़्यादा। दोस्तों तो अभी हम लोग आए थे यहाँ पर और कार का एक्सीडेंट हो चुका है। तो भैया कैसे कार पलट गई है? अभी तो है अभी हमको पता नहीं है। अच्छा अभी हम लोग भी वीडियो बना कर आ रहे थे, तो देख सकते हैं हाँ वो लोग बताएंगे। वहाँ पे कार भी पलट चुकी है गाइस, सामने देख सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने वॉइस ओवर कर दिया है ताकि मैं आप लोगों को अच्छे से समझा सकूँ कि आखिर में यहाँ पे हादसा क्या हुआ है, कांड क्या हुआ है। तो दोस्तों कुछ लोग महाकुंभ से होकर अपने घर की तरफ जा रहे थे, तो रास्ते में अचानक से कोई कार इनके सामने आ गई, और कार के सामने ही आते ही इन्होंने कार अपना पूरा नीचे उतार दिया। और नीचे यहाँ पे आके देख सकते हैं कार का हालत क्या हुआ है आखिर में दोस्तों। हाँ देख सकते हैं गाइस, कार पूरी पलट चुकी है यहाँ से। स्विफ्ट डिजायर और पेड़ पे से आ गए, दूसरे को बचाने में, दूसरे के बचाए में गिर गिला। हाँ
तू ही लेके नहीं हो देख भाई खड़ा हुआ लोग। बचे ना कि हाँ बच गई लन खाले लगा हो का गई लन लोग कुंभ मेला में आवत लन मेला से नहीं आ रहे थे। गाड़ी पूरा इधर से पूरा टूट टट गया है गाड़ी एकदम खराब। आगे से पूरा सीट बेल्ट खुल गया। सब लोग 7 बज चुके हैं। बिहार का हम लोग गाड़ी उधर ही से लड़के आई है। तू संग में रहा नहीं हम लोग संग तो नहीं दोस्तों आए। इतना भयानक एक्सीडेंट होने के बाद भी सभी लोग बिल्कुल ही साफ साफ बच चुके हैं, किसी को कुछ हुआ नहीं है दोस्तों। और सिर्फ जो हुआ है सिर्फ कार को हुआ है, बाकी सारे लोग एकदम बिल्कुल ही साफ बच चुके हैं दोस्तों। मैंने यहाँ पे भी वॉइस ओवर कर दिया ताकि मैं आप लोगों को अच्छे से समझा सकूँ दोस्तों। तो कृपया आप लोग ड्राइविंग बहुत ही सेफ करिए। और यहाँ पे देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा भीड़ लगा हुआ है, ये लोग बहुत ही परेशान है। और इन्होंने अपने घर वालों को किसी को कॉल करके बुला लिया था दोस्तों। तो अब हम लोग यहाँ से निकलने वाले थे क्योंकि हमको अपनी बाइक सर्विसिंग करानी थी। तो अभी हमने वीडियो रोक के उनसे बात की है तो उनको अभी कुछ हुआ नहीं है। वो लोग अपना मतलब किसी को बुला रहे, इधर पास में उनका कोई रहता है। और यहाँ पे देख सकते हैं अभी गांव के लोग, बहुत सारे लोग गांव से आ रहे हैं धीरे धीरे। वहाँ पीछे देख सकते हैं गांव से सारे लोग निकल के आ रहे हैं। और ये अंकल की कार लड़ी हुई है और बाकी देख सकते हैं कार वहाँ पे लड़ी हुई है। और अंकल ये है, हाँ वही ना। अंकल सब ठीक है ना, सब बचा हुआ है? देख सकते हैं अभी अंकल ने बोला सब ठीक है। और वहाँ पे पूरा भीड़ लगा हुआ है, उनकी फैमिली पूरी बच चुकी है। और वहाँ पे कार मतलब कार उतर गई है नीचे पेड़ लेके पूरी। तो अभी हम लोग चल रहे हैं गाइस, अभी हम लोग अपनी वीडियो को कंटिन्यू करते हैं।